ये वही कब्रिस्तान है जहाँ पर बेटियों को जिंदा दफना दिया जाता था। देखें आप दोस्तों, मक्का में ये वो जगह है जहाँ पर बेटियों को जिंदा दफना दिया जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से पहले बेटी पैदा होने को बोझ समझा जाता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने के बाद उन्होंने लोगों को समझाया कि बेटी का मकाम क्या है, उनका अहमियत क्या है। आज भी ये जगह वैसा का वैसे ही है। सऊदी गवर्नमेंट ने इस जगह को बहुत बार खुदाई करने की कोशिश की ताकि इस जगह को हरम के हुदूद में ले लिया जाए, बट जब भी यहाँ पे जेसीबी चलाया गया तो यहाँ से खून निकल जाता है, और ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर बच्चों की रोने की आवाज आती थी। तो फिर उस